गांदरबल के दुदरहमा में जामिया मस्जिद के मुतसिल दुकानों को मुनहदिम करने की नोटिस के खिलाफ दुकानदारों का खामोश एहतजाज। कहा अगर सरकार को गैर कानूनी तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई अमल में लानी है तो पूरी तरह से लाए। गिने चुने गरीब दुकानदारों के अयाल को फाका कशी पर मजबूर ना करे। नोटिस के बारे में इन दुकानदारों का क्या कहना है, आइए देखते हैं ग्लोबल न्यूज लाइन की इस रिपोर्ट में। फारूक शाज नाम है जनाब। फारूक साहब क्या मसला मसला ओतर आम नोटिस योर घर वाले तम दुकानदार दुकानदार गोमुत दिमो 10 दह मोहलत यम दुकान तुलियो सा मगर अस पता कत वजह पे तुलान ये गई 40 वरी दुकान बनोत अगर ये त्रोट नाल क्या अगर यम सफाई कर कह चीज कर तेल कर बल पे बराबर आरमपुर तम कड़न रोजगार वन दुकान यतनस रोपये दह नबर लोन तड़ CC लोन कड़ दुकान पे वनकस तुम त्रो नजर सोरे वनकस मार्केट बंद बहान क्या बहान कड़ नोटिस गो हफ्ता अगर सून सूचन क्या अगर तुलन तगर यम ग हेर पे बोन तम तुलन अद लग मस्जिद दुकानदार तम पत गोस अयाल बार अस कोत सोजान अस कोत दिन यपर वंद रज गो कोत वनकस तो बाकी बनो ये पाने जावेद अहमद साहब क्या मसला ये ओतर नोटिस कर्म दुकान मान हफ्त अंदर अंदर तुलियो करू खाली अत खिलाफ क्या तन रोजा अत सर मगर मसल ये कोत गो वनकस लोन कोर्मुत पोस नबर पोस दुकान मज कोत गम कर कम से कम गई 30-35 वरी यम कर रिहेबिलिटेट दुकान कुन जाए अत खिलाफ कहीं मगर कम से कम कर रिस्क मार कह सैनिस अयालस क्या दिमो पन्निस अयालस वनकस गो ओतर पे हफ्त बंद वनकस दुकान क्या करो वनकस मजबूर गमत मान खुदकशी कर क्या दिमो पन्निस अयालस कर गरन मज बच खुदकशी पगह नोटिस यह कर्मुत तहसीलदार साहबन गई सो तौर तुम अत मानान कहीं दपान तुम हफ्त गो दिजे रेत पे दोप तुम हफ्त खिलाफ दिन तो कम से कम कर रिहेबिलिटेट दुकानदार कुन जाए कर एडजस्ट अत खिलाफ कहीं नाव अली महमद क्या मामला बहुत करान ये पूछकार मे 8 बासा 4 मे कोर बगर बह क्या कर वनकस वंद रतन गचाए तो गच कोत अहन गचाए तो गच कोत मे दीतन गवर्नमेंट तिमन ओजक बे दीतन छापन जाए बचाल तोत फी सभी लीला मगर यम मुसलमान अल्लाह ताला मे दीन थज कुर्सी अमे खुद मगर गो बे गच वनकस वंद रतन बह कोत गच बहुत बोड़ मोहनियो मे पे लूट वन तप पे मे सड़क पकुन यम करन इंसाफी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर मुलाजिमस गन रिटायर मगर पे जवाजत दिन बारी तालहस नश वह अगर इन तुलन वान नाव तुलन ओशा कर इनकारस की मगर यीन आरमपोर गेट पे ये सफाई करान बराबर नाजायज हाई सेकेंडरी गेटस तान। गवर्नर इंतजामिया की तरफ से कई जगहों पर जो स्टेट लैंड है उसको फ्री करने की कोशिशें जारी है। इसी दौरान यहाँ दुदरहमा चौक जिस जगह मैं इस वक्त खड़ा हूँ, मेरे पीछे आप देख पाएंगे इतने दुकानदार हज़रात आज अपनी दुकानें बंद करके अपना एक खामोश एहतजाज दर्ज करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ दिन कबल मुतल्लिका तहसीलदार की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है और जिसमें इन दुकानदारों से कहा गया है कि इनकी जो दुकानें हैं वो इलीगल है और गाह चराई पे कब्जे के बाद ये बनाई गई हैं और इन पे कब्ज़ा हटा दिया जाए। इनको हालांकि कुछ दिन की मोहलत भी दी गई है, लेकिन ये दुकानदार आज सरापा एहतजाज इसलिए है। आप देखें कि जामा मस्जिद मीरान जो यहाँ की तारीखी जामा मस्जिद है उसके बिल्कुल मुतसिल ये दुकानें बनी हुई हैं और पुराने टाइम पे ये डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का रास्ता हुआ करता था। अब चूँकि डिस्ट्रिक्ट अस्पताल किसी दूसरी जगह मुंतकिल किया गया है, इस वजह से इस रोड पर उतना रश अब रहता नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी ये दुकानें खाली करने और इन दुकानों को मुनद्दम करने की जो नोटिस जारी की गई है उस नोटिस का
रिस्पॉन्स ये आया है कि ये दुकानें अब बंद हैं। दुकानदारों ने एहतिजाज के तौर पर ये दुकानें बंद कर दी है। इनका मुतालबा सिर्फ इतना है कि अगर सरकार वाकई में संजीदा है और सरकारी अराजी को फ्री कराना चाहती है तो ये दुकानें, ये जो 9 दुकानें यहाँ पे है, सिर्फ यही टारगेट क्यों बनाई जा रही है? ये एक बड़ा सवाल है जिसका जवाब मुतल्लिका तहसीलदार और ज़िला इंतज़ामिया को देना पड़ेगा कि आखिर अगर इलीगल एनकरेजमेंट है तो क्या ये इलीगल एनकरेजमेंट सिर्फ इन 9 दुकानों की है? दुकानदारों का कहना है कि ये लोग जो है कोऑपरेट करने के लिए तैयार हैं, लेकिन कोऑपरेशन ऐसी हो कि जो गैर जानिबदाराना हो। ऐसा नहीं हो कि कोई टारगेट सेट किया जाए, उन्हीं दुकानों को मुनज़्ज़म करने की कोशिश की जाए। यही दुकानें हैं जो एक सोर्स है उनकी इनकम का। लेकिन बड़ा सवाल एक बार फिर से इन्होंने जो उठाया है कि अगर ये दुकानें इलीगल हैं तो सिर्फ इतना ही इलीगल नहीं है, बल्कि इस ट्राउट नाला जिसे अब जो है बहाल करने की, जिसकी शान रफ्ता बहाल करने की बात की जा रही है, उस ट्राउट नाले की जो विड्थ है वो कहीं कहीं पे 50 फुट और कहीं पे 50 फुट से भी ज़्यादा बताई गई है, जो कि प्रीवियस रिकॉर्ड्स में दर्ज है। लेकिन इस वक्त जो हालत है, इस जो मैं कहूँगा ट्राउट नाला नहीं, अब ये ड्रेनेज बन गई है, एक ड्रेन बन गई है। इनका मुतालबा यही है कि अगर वाकई में ये ट्राउट नाला है और इसकी शान को बहाल करना है तो क्या सिर्फ ये 9 दुकानें हटाने से काम होगा? बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि ये ट्राउट नाला बहाल करने के लिए आरमपोरा से चेक-i-Duderhama तक का जो ये सफ़र तय करती है ये नाला, उस जगह को साफ़ करना ज़रूरी है। दुकानदारों का एहतजाज सिर्फ इतना ही है कि ये कोऑपरेट करने के लिए तैयार है, लेकिन इन 9 दुकानों को ही नहीं, अगर करना है तो सब जगह साफ़ किया जाए, वरना इन्हें भी हक है अपनी रोज़ी रोटी कमाने का। इस बारे में तहसीलदार मुतल्लिका क्या कहते हैं, उनसे भी बात करेंगे। इस मामले से मुतल्लिक जब ग्लोबल न्यूज़ लाइन ने तहसीलदार गांदरबल से राब्ता कायम किया तो उन्होंने कहा कि नाजायज़ तामीरात के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म आला सतह की इंतज़ामिया से जारी किया गया है और कार्रवाई गैर जानिबदाराना होगी। तहसीलदार गांदरबल ने कहा कि कार्रवाई उन सब के खिलाफ होगी जिन्होंने सरकारी अराज़ी पर नाजायज़ कब्जा किया हुआ है।